क्या होगा ट्रेन का ड्राइवर, जिसे हम लोको पायलट कहते हैं, वो ट्रेन चलाते चलाते सो जाए। आप में से बहुत से लोग यही सोचेंगे कि ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाएगा, लेकिन गाइस ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आज के टाइम पे टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो चुकी है कि ट्रेन के अंदर एक विजिलेंस कंट्रोल सिस्टम रहता है। उसका ये काम है कि अगर ट्रेन का जो ड्राइवर होता है वो 1 किलोमीटर तक ना ही ट्रेन की स्पीड घटाए, ना ही ब्रेक दबाए, या कुछ भी अगर हॉर्न वॉर्न कुछ भी अगर यूज़ ना करे, तो वो सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है और वॉइस कमांड भी स्टार्ट हो जाता है। और तब भी अगर वॉइस कमांड को वो ड्राइवर जो है वो सिर्फ एक बटन से ही ऑफ कर सकता है, और अगर तब भी वो ड्राइवर नींद में और वो ऑफ ना करे तो ट्रेन थोड़ी देर के बाद अपने आप ही रुक जाती है। दोस्तों, क्या आपको ये बात पता थी? अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, हमसे जुड़ने के लिए मैं फॉलो सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।